वालेकुम नाजरीन मैं सैद ज़ाहरा आबेदी आपकी मेज़बान आज आपकी ख़िदमत में एक मरज के पोस्ट लाई हूँ मरज का नाम है नगलरिया शुरू करती हूँ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब शराली सदरी यसरली अमरी वाहल़दत मिलसानी यऊ कौली अला अहमदिन मुहम्मदिन कमा सल तला इब्राहिम व आल इब्राहिम आयन का हमीदु मजीदीद मब्बारिक मोहम्मद व आला मोहम्मदिन क़मा बारक तला इब्राहिमा व अल इब्राहिम आयन क़ा मजीद जी हाँ तो ये है मरज़ जो है ये इसको कहते हैं निगलेरिया और ये समझिए कि ये बुखार की ही एक किस्म है लेकिन बुखार के साथ जो इन्फेक्शन होता है और इसका जो जरसुमा होता है ये बड़ा ही ख़तरनाक होता है ये गंदे पानी में नहीं पैदा होता है ख़ास बात यह है कि ये गंदे पानी के पैदावार नहीं है ये जो जरसुमा है और ये साफ़ पानी में पैदा होता है लेकिन उस साफ पानी में जिसमें के क्लोरीन की मकदार मुनासिब जो उसके मकर है उससे कम मिली हुई हो <coughs> सॉरी अभी आज ही मैं जब इंटरनेट पे ख़बरें पढ़ रही थी तो एक ख़बर नज़र से गुजरी तो मैंने सोचा कि मैं आपके लिए ये अपने समाज के लिए ये तो पोस्ट बनाऊं लिखा हुआ है कराची में निगलेरिया से एक और नौजवान जान की बाजी हार गया यानी इसका मतलब ये है कि और लोग भी इसकी लपेट में आए हैं महकम सिंध के तर्जुमान के मुताबिक नॉर्थ कराची का रिहायशी बाईस साल मोहम्मद अरसल सत्ताईस अक्टूबर से निजी अस्पताल में जेर इलाज था आज जब मैं पोस्ट बना रही हूँ तो ये तीस अक्टूबर है तर्जुमान सूबाई सेहत के मुताबिक उसका पी सी आर टेस्ट मस्बत आया था ये पीसीआर टेस्ट जो आपने देखा होगा कोरोना में जो आया था टेस्ट कोई ख़ास वो नहीं करते थे कि इंजेक्शन से ब्लड लें या कुछ करें वो नाक में ज़रा सा कुछ वो डालते थे एक बत्ती सी और वो निकाल के फिर वो टेस्ट में आ जाता था तो ये भी टेस्ट इसी टाइप का होता है पी पी सी आर और महकमा सहत ने बताया है कि जिस इलाके का वो नौजवान था मोहम्मद अरसल उस इलाके से पानी के नमूने लेके कोऑर्डिनेटर को मुतला कर दिया गया है अच्छा ये इतनी कॉमन बीमारी नहीं है पूरे दुनिया में 400 मरीज़ मालूम हुए हैं नेगलेरिया के और महकमा सिंध ने बताया कि इस साल नेगलेरिया से हलाकतों की तदाद दस हो गई है ये भी एक वो है कि बढ़ने ना दी जाए ये सबसे अच्छी बात है अच्छा ये जो होता है इस बीमारी का जर्सुमा साफ और कुछ कुछ गर्म पानी में पाया जाता है जो के पीने के साथ या नाक में पानी डालने के साथ या तालाब में नहाने के साथ अगर साफ़ पानी भरा हुआ है और उसको पूरी तरह से वो नहीं किया गया है प्योर नहीं किया गया है क्लोरीन के साथ तो वो चला जाता है इंसानी दिमाग में मुंतकिल हो जाता है और इंसानी दिमाग में अल्लाह ताला ने हिफ़ाजत का एक सिस्टम रखा है कि दिमाग को एक झिल्ली में महफूज किया है ख़ास किस्म की झिल्ली में महफूज उस झिल्ली को तोड़ कर ये जाता है अंदर दिमाग में और जो दमाग का असल वो होता है मरकस उसको खाने लगता है और बहुत जल्दी बहुत तेज़ी से खाता है और इस इसका नाम है एमीबा और इसको फैलाने वाले जरासीम का असल असल नाम नेगलेरिया फाउलेरी है तो देखिए कि आम तो नहीं हुआ है लेकिन फिर भी देखिए दस हो गए हैं और खतरनाक इतना ज्यादा है कि इससे बचाव की बेानतहा जरूरत है अगर आप नहाते हैं तालाब में तो अच्छी तरह से देख लीजिए नाक में पानी ना जाने पाए और मुंह के जरिए भी दिमाग तक ना पहुंचे ना ही ये जरसुमा खारे पानी में ज़िंदा रह पाता है और ना ही वैसे गदले पानी में यह है साफ पानी का जरसुआ और इसके लिए माहरी ने आप कहते हैं कि ने टिप कहते हैं कि घरों में जो आपके मौजूद टैंक हैं उनको साल में कम से कम दो बार अच्छी तरह से उनकी सफ़ाई की जाए और तमाम पानी निकाल दिया जाए उसके बाद फिर उनको साफ़ करके दोबारा से उनको भरा जाए और इसी और फिर उस पानी में जो नया भरा जाए उसमें क्लोरीन की गोलियों का इस्तेमाल किया जाए जो कि बताई जिनकी तदाद बताई जाए या फिर अगर वैसे डालना है तो भी आ, उसका आपके पास तोजन होना चाहिए और अगर वो आप कहीं का पानी इस्तेमाल कर रहे हैं ठहरा हुआ तो उसको अच्छी तरह से उबाल लीजिए और उसके बाद फिर उसको इस्तेमाल में लाइए और ख़ास तौर से ये बात रहे ख्याल कि कहीं का भी पानी हो आपको आपके घर के अलावा तो आप उसको नाक के ज़रिए इस्तेमाल ना करें जैसे वज़ू करने के दौरान तो आप घर से वज़ू करके निकलें एहतियात बहुत अच्छी चीज़ है एहतियात से बहुत सी चीज़ों से बच जाता है इंसान अल्लाह ताला अपने अमान में रखे हम सबको क्योंकि दिन बदिन नए से नए वो आते रहते हैं अमराज आते रहते हैं और हमें पता नहीं चलता है कि हमारे लिए क्या चीज़ कहाँ से वो आ रही है तकलीफ़ दे चीज़ आ रही है तो सबसे बड़ी चीज़ है कि हमारे पास एक तो तोहफान सेहत के असूल हों हमको अच्छी तरह से याद हो बाहर आपको खाना पीना है तो आप ये यक़ीन कर लें कि पीने के पानी को अच्छी तरह से समझ लें कि ये साफ़ है या नहीं है इसके लिए तो आजकल कल बॉटल्स चल गई हैं छोटी से छोटी बॉटल्स भी चल गई हैं बड़ी भी चल गई है जो कंपनीज़ की होती हैं तो अल्लाह ताला आप सबको अपने अमान में रखे बीमारियां तो हैं जब से दुनिया ईजाद आई है वजूद में आई है तब से लेके आज तक बीमारियां हैं और क़यामत तक रहेंगी क्योंकि इंसान का और बीमारियों का तो साथ है अल्लाह ताला हम सबको महफूज व मामून रखे इसमें पानी सबसे बड़ा मंबा है कि हमें या तो वो सेहत देता है या हमें बीमार कर देता है तो हम हाँ, वो हमारे अपने उसमें है कि हम सेहत या अपने आप को रखें या बीमार करके रखें तो बीमारी से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर सबसे बेहतरीन चीज़ होती है इसके साथ मैं अपनी पोस्ट तमाम करती हूँ व आखिरवाना अलहदुल्लाबीमिन वसलात वसलाम खैर मसलिन वालबीन ताहरीन अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए खुदाफ़िर